बनावा करत तो आप हम पंचन के क्रिकेट बैट बैट बल्ला गुल्ली डंडा मजा तो आई खिलवा दो बैट जम की हां खेलने जाता है समय राजा का अच्छी दिखा मतलब ना नहीं दिखाती है लोग नहीं रही है गाँव में सबका देश तो इधर उधर भाग गए समय समय की बात होती है हाँ जब पापा हमारा तड़के 5 बजे बुआ जा जाए तो हम गए बोरिंग गए क्या रखे हम जाकर आगे उनका नहीं करा हुआ था हाँ काट लिया 4-5 बार नहीं तो दोबारा ना 5 पानी बर्फ ही जाए हाँ पानी भर जाए वही तेज तो फिर काटे ना तुम दिल का भर जाओ तुम भर जाएगा खिटवा आज बरसात बहुत तेज है बारिश है आज बारिश है अरे मजाक है नहीं अनुमान दिखाते मानसून मानसून का अनुमान दिखाते हम पर एक ही समझ में आ रहा है जीती आमा के बीच के एक ही चीज कहते तो बांध हम खुलाइया है काफी में साहब बंद आए तो देखा दरख्वास्त देंगे कि खोल दे अब कम से कम इसमें शांति झुरावल कुछ बार पड़ा अबे वास में भरी हुई है सही है बना रहा नहीं क्या फोन पे आ रहा है दिखाए वो हमारा क्या पीएल लाई दिया बना के बनता ही दिया अब भैया उतना काम तो हाथ नहीं जितना पहले हुआ करत था अब नहीं हुआ पाता बहुत जाता जगा ले उठी जगा ले जगा ले भैया जो आपके बड़े भैया रहे कामता भैया नाम रहा है सूरत में है पूरा परिवार अच्छा भाभी है ना
फिर है टिकट भी मिलन भैया के अनुभव होगी, राम मिलन भैया की दिक्कत होगी। वाइफ खत्म हो गई कैसे? डिलीवरी हो रहा है अच्छा डिलीवरी में बच्चे दोनों लोग तो पहले के एक दी बच्चा में लागत है। हाँ
हाँ मम्मी लोग मम्मी खा क्या होगा हैं कानपुर में रहा था हम यस में रेरन भैया बम्बई मुंबई हाँ। का करी थे हम भैया नौकरी करी थे अपन और उसके बाद थोड़ा एक्टिंग वगैरह लाओ बोल लाओ